संसार के सबसे महान योद्धा छत्रपति शिवाजी महाराज धर्मवीर संभाजी राजे पहली बार मराठों का कोई ऐसा प्रोग्राम देखा है जिसमें कोई बिजनेस की बातें एक दूसरे का लाभ करने की बातें हैं नहीं तो हर घर में संगठन बने हुए हैं और ज्यादातर एक दूसरे की लैग पुलिंग करते हैं अभी जो छत्रपति शिवाजी महाराज के पुत्र संभाजी राजे की छावा फिल्म आई है उस उस फिल्म ने मराठा समाज के लिए एक तो रीड तो की अधिकारी खासकर हरियाणा के मराठों को रोड मराठा समाज को इस प्रोग्राम में बढ़ चढ़कर भाग लेना चाहिए जहां भी इनके प्रोग्राम होता है जो सुबह से चल रहा है यहाँ पे मराठा सेवा संघ का प्रोग्राम अच्छा। बहुत जबरदस्त तो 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 उसको बहुत सेवा संघ कर मराठा सेवा संघ भी अन्य संगठन भी है लेकिन पहली बार सभी संगठनों का तालमेल इतना अच्छा हमने देखा है नहीं तो आज तक तो संगठनों में नुकसान ही होता देखा है नमस्कार नमस्कार जी कृपया एक बार अपना परिचय दे सर इंजीनियर कलीराम मोड़ा पूर्व एल ए का, का चुनाव लड़ा जी अब टिका जी और मैं सारे समाज को ये करना चाहता हूँ बहुत बहुत पवित्र रोड मराठा अब देखिए सर के बड़े पवित्र विचार है तो एक बार पूरा नाम दोबारा से बता इंजीनियर कलीराम कली राम मोहना इंजीनियर कली गांव से हैं नहीं पड़ेगा टोणा और अभी जैसा ये कार्यक्रम आपने देखा दो दिन से तो इससे आपको क्या लगता है मेरे को तो बहुत हौसला हो गया सभी को हो गया है अच्छा और मैरिज ब्यूरो चलाता हूँ मैं मैरिज ब्यूरो हाँ हिंदब के मैं रिश्ते करवाता हूँ क्षेत्र में मेरा ऑफिस है किसी तो को विधवा भी सबके साथ ही है जी जी ताकि मैरिज में सच्चा पड़े अब देखिए मुझे तो बहुत अच्छा लगा ऐसा का इस कार्यक्रम के माध्यम से ऐसे लोगों से मिलना हुआ जो लोगों के घर बसा रहे हैं बहुत बहुत धन्यवाद हाँ एक बार परिचय सर मैं रामचंद्र मराठा गाँव सेना से जी। और मैं तो ये कहता हूँ ये जैसे मानव सेवा संघ है ऐसा मराठा सेवा संघ है ये काफी संघ मिल करके हाँ। बिरादरी का भला करेंगे जी। और एकता के बल पे ही सब काम हरियाणा के रोड मराठा हरियाणा से है हरियाणा तो मैं तो ये कहूँ जब सब मिल करके चलेंगे तो एकता में बल होता है छत्रपति शिवाजी महाराज ने एकता तो की थी तभी तो मुगलों को भगाया था अगर मुगल नहीं बांधते तो आज हमारा भी कुछ नहीं था जी तो जी मैं तो छत्रपति शिवाजी महाराज को मानता हूँ कि उन्होंने अपना सारे लोगों को सारी बिरादरियों सबको इकट्ठा सब कर करके और जब लड़ाइया लड़ी ये हरियाणा का जो रोड मराठा समाज है लगभग कितने लोग होंगे यहाँ पे हरियाणा सभी जी कोई नहीं नहीं, नहीं आबादी कितनी है हरियाणा में आबादी हरियाणा में कम से कम भी सात लाख के आसपास होगा पीछे बता रहे थे कि आठ से दस के करीब अभी चलो अब बढ़ भी गए होंगे हाँ जी हाँ। बढ़ भी गए होंगे बढ़ते भी हैं घटते भी हैं जी जी तो एक ही समाज है ये सब जो रोड मराठा है हरियाणा के जैसे की हम पानीपत की करनाल की धरती पे खड़े हैं तो यहाँ से आप महाराष्ट्र और बाहर जो पूरे देश में मराठा भाई है उनके लिए क्या मैसेज देना चाहोगे हम तो ये कि अभी वो भी मिले यहाँ जैसे अभी ये महाराष्ट्र से यहाँ जी यहाँ सम्मेलन है जी, जी, तो यहाँ से भी जाएंगे लोग हाँ, तो एक तो ही तो दिखाएंगे आना जाना होगा भाईचारा बढ़ेगा मित्रता बढ़ेगी तो तो अपने, अपने मो, मोना गांव से मोना भी है शादी विवाह के मत्यान संबंधित जी जी अच्छा मैं इनको खास तौर से जानता हूँ ये अपने आर्मी पर्सन है इन्होंने अपने जीवन का बहुत बड़ा हिस्सा आर्मी को दिया है देशभक्ति को दिया है तो आप ये कार्यक्रम के लिए क्या बताएंगे कैसा कार्यक्रम रहा? बहुत ही अच्छा कार्यक्रम है ये आने वाली पीढ़ी को इतिहास के बारे में ज्यादा ज्यादा जानकारी देते हैं जी। और हरिया हमारे इतिहास मा, से नहीं जुड़े हुए थे इतिहास अच्छा। के सूर्य की तरह को प्रकाश दिखाया 2005 में जी। तो हम 2005 से परसोत्तम खेड़ेकर के साथ जुड़ रहे हैं अच्छा तो में इसको यही कहते हैं कि जो रोड मराठा समाज है यह पानीपत की सत्रह सौ इकसठ के बचे हुए सरदारों की औलाद है अरे जो राजे सरदार वहाँ आए थे इनको इनका चेहरा देख के आप समझ सकते है की पानीपत के युद्ध में कितने जवान हुए होंगे कितने योद्धा आए होंगे उनकी एक एक देखने से ही बनता है योद्धाओं की तरह मूछ है इनका जो फेटा बांधने का जो स्टाइल है तो हाँ जी नमस्कार जी नमस्कार जी अरे तो मैं आपके चैनल का यहाँ पहुंचने पर स्वागत करता हूँ जी जी सुबह सिंह जी फिलहाल लिया इसमें सेक्टर पांच कुरुक्षेत्र में है हाँ जी। मैं डिप्टी कलेक्टर रिटायर हुई सिंचाई उसका मैसेज ये है जी जैसे समाज में क्रोतियाँ फैली हुई है वही उनको दूर करना बच्चों की शिक्षा ध्यान नारी शिक्षा विधियन जो भी समाज में दहेज प्रथा है उनके खिलाफ और ये जब भी भाईचारा आप में जैसे पहले हम भी मराठा ही थे ये कार्यक्रम कार्यक्रम बहुत बढ़िया है हाँ हा। आप चारा बना रहेगा एक दूसरे की हेल्प करेंगे रहने हाँ। वाले जितने रोड मराठा भाई हैं वो छत्रपति शिवाजी महाराज के प्रति कितने निष्ठावान है उनसे कितना प्रेम करते हैं बहुत ज्यादा निष्ठावान है जी। और सभी आगे भी मतलब इस काम में आगे नौजवान तब का लगे जी और आगे लगे रहेंगे बहुत बढ़िया हाँ तो एक बात बताएं हाँ आपके पास दोबारा आता हूँ क्योंकि मुझे लगा कि आपकी कुछ ऐसी बातें हैं जो मन की बात है तो जो छत्रपति शिवाजी महाराज उनके स्टैचू भी है क्या हरियाणा में हरियाणा में छह स्टैचू लगा चुके हम सिवाजी, वल, संग अच्छा, हैं हम हाँ, छत्रपति शिवाजी वेलफेयर संघ से जुड़े हैं जुड़े हुए हैं हाँ, जो की बारह स्टेटों में काम कर रहे जहाँ जहाँ भी मराठे हैं चाहे नेपाल में हो चाहे सांगड़ी में हो चाहे सितारे में हो चाहे कोल्हापुर हो चाहे आंध्रा में हो जहाँ या कर्नाटका में हो हम सबके साथ जो उन पे कोई मुसीबत आ जाती है तो उनकी मदद करते हैं बिजनेस में या कोई डंगर लेके जाता है तो उनकी मदद करने के लिए हम चौबीस घंटे उनके साथ रहते हैं वो समाज सेवा का कार्य करते हैं मैंने दोस्तों कम तो से कम साथ दिख रहा चुका हूँ क्षेत्र तो की धरती पर देखो सुनो 260 बच्चों की शादियां करवा चुके बहुत बड़ी बात है तो एक बार छत्रपति शिवाजी महाराज का जय हो जाए शिवाजी महाराज की हर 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 महादेव जय हर जय जजाऊ जय शिवराय जय शिवराय नाता काय जजाऊ जय शिवराय बहुत सारे भाइयों से युवाओं से बुजुर्गों से हमने जानकारी ली है जिनके जैसे भाव थे पवित्र विचार थे जिनकी ऐसी भावना कि वो देश और राष्ट्र के प्रति बहुत समर्पित लोग हैं लेकिन यहां अभी तक बहुत सारी जानकारियां हरियाणा के मराठों को नहीं थी लेकिन ये मराठा सेवा संघ है जो कि उद्योग राजनीति सामाजिक सभी कार्यों को करने वाला संगठन है और आज करनाल की धरती पर चौथा कार्यक्रम हो चुका है बहुत बहुत धन्यवाद सभी देशवासियों को सादर प्रणाम